कभी कभी हमें लगता है कि हम बहुत छोटे हैं, हमारी आवाज़ की कोई कीमत नहीं, हमारी कोशिशों का कोई मतलब नहीं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर एक छोटी चिड़िया भी ठान ले तो क्या कर सकती है? आज मैं आपको एक ऐसी ही कहानी सुनाने जा रहा हूँ, एक चिड़िया की जो अपने गुस्से में वो कर गई जो बड़े बड़े योद्धा, राजा और देवता भी न कर पाए। ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक संदेश है कि संकल्प कितना भी छोटा हो, अगर वो सच्चा हो तो समुद्र भी सूख सकते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक नन्ही सी चिड़िया थी, उसका नाम था सुकी। सुकी अपने साथी के साथ समुद्र किनारे रहती थी। वो दोनों बहुत खुश थे। एक दिन उन्होंने फैसला किया कि वो अपने अंडों को समुद्र के पास रेत में रखेंगे। यहाँ हवा अच्छी है, सूरज की रोशनी है और शांति भी। हमारे बच्चों के लिए यही सबसे अच्छा स्थान है। लेकिन समुद्र को ये बात अच्छी नहीं लगी। रात को समुद्र में ज्वार आया, ऊंची लहरें आईं और उन्होंने सुकी के अंडों को बहा दिया। सुकी ने सुबह देखा रेत खाली थी। वो रोई, चिल्लाई, हे समुद्र, तूने मेरे बच्चों को निगल लिया। क्यों? वो तो मासूम थे। समुद्र की लहरें हंसी, मैं समुद्र हूं, कौन रोक सकता है मुझे? एक छोटी सी चिड़िया, उड़ जा कहीं और। सुकी का दिल टूट गया, लेकिन वो टूटी नहीं। उसने समुद्र को देखा और कहा, अगर तूने मेरे अंडों को निगल लिया है तो मैं तुझे सूखा दूंगी। सब हंसे, दूसरे पक्षी भी, लहरें भी, बादल भी। लेकिन सुकी ने तय कर लिया, वो समुद्र से एक चोंच पानी भरती और उड़कर दूर जमीन पर जाकर गिरा देती। बार बार, दिन रात, बिना थके। दिन बीते, फिर हफ्ते। लोगों ने मजाक उड़ाया, क्या ये पागल हो गई है? समुद्र सूखेगा ऐसे? लेकिन कुछ पक्षी चुपचाप देखने लगे। एक नन्ही सी चिड़िया अकेले, बिना रुके। कुछ तो बात थी उसमें। धीरे धीरे कुछ पक्षी उसके साथ जुड़ने लगे। उन्होंने भी चोंच से पानी भरना शुरू किया। ऊपर स्वर्ग में देवता सब देख रहे थे। वरुण देव, समुद्र के देवता, मुस्कुराए। देखो, यह पागल चिड़िया मेरा समुद्र सुखाना चाहती है। लेकिन इंद्र, वायु और अग्निदेव बोले, यह प्रयास व्यर्थ नहीं है, उसमें जो निष्ठा है वो हमें भी झुका सकती है। उन्होंने गरुड़ को बुलाया, पक्षियों के राजा। गरुड़ ने सुकी की हिम्मत देखी और उसकी आंखों में झांका। वहां भय नहीं था, केवल संकल्प। गरुड़ ने समुद्र से कहा, तूने एक निर्दोष का जीवन लिया, अब या तो अंडे वापस कर या मैं तेरी लहरों को सूखा दूं। समुद्र डर गया। उसने गहराई में जाकर अंडों को ढूंढ निकाला और किनारे पर ला दिया। सुकी की आंखों से आंसू बहने लगे, लेकिन अब वो अकेली नहीं थी। सैकड़ों पक्षी, गरुड़ और देवता तक उसके साथ खड़े थे। सुकी ने अंडों को फिर से अपने घोंसले में रखा। उसने कभी समुद्र को श्राप नहीं दिया, बस मुस्कुराकर कहा, धन्यवाद, तूने मुझे ये सिखाया कि छोटा होना कमजोरी नहीं होती और आवाज अगर सच्ची हो तो आकाश तक पहुंचती है। तो दोस्तों, ये थी एक चिड़िया की कहानी। उसने समुद्र को सूखा तो नहीं दिया, लेकिन अपने गुस्से, अपने प्रेम और अपने संकल्प से पूरे ब्रह्मांड को हिला दिया। इस कहानी से हम क्या सीखते हैं? कभी खुद को छोटा मत समझो, अन्याय के खिलाफ खड़े रहो और जब कोई कहे तू क्या कर लेगा, तो बस मुस्कुराओ और अपनी चोंच से पानी भरना शुरू कर दो। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली प्रेरणादायक कहानी में।